ये देखो भाई शेर। भाई उस तरफ टाइगर, इस तरफ शेर। भाई मेरे को देख रहा है भाई, शाउट आउट दे दो भाई। व्हाइट टाइगर लिखा होता, स्कैम कर रहे थे। कहाँ पे व्हाइट टाइगर? बोर्ड पे व्हाइट टाइगर लिखा है। अरे वो थोड़ा थोड़ा गोरा हो रहा है धीरे धीरे, उसको कोड हो गया ला टाइगर को। कलर नहीं बे, लोग पोस्टर सेम कलर वो जिसमें कलर वो निकल गया होगा। देख रहे हो भाई टाइगर, शेर। A few moments later. मेरा फेवरेट जानवर वुल्फ, क्यों मैं भी वैसा ही लगता हूँ। मेरे कान देखो, कान हिला सकता हूँ मैं। अरे भाई तब दिखा रहा है भाई, पैसा वसूल। ये पैसा वसूल जानवर है भाई। ये दो है रे। मेरा फेवरेट जानवर वुल्फ है।